हेलो दोस्तों, मैं अफरोज़ खान वाहिदी आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एमएसके बाइक रिपेयरिंग में स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें मैं आपको दिखाने वाला हूं कि प्लाटिना ईएस बाइक के इंजन को किस प्रकार फिट किया जाता है। अगर आप लोगों